ਸਾਡੇ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਭਵਿੱਖ ਦੀ ਲੜਾਈ ਆ ਸਾਡੇ ਤੋਂ ਇਹ ਪੰਜਾਬ ਹੀ ਖੋਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਆ हजे तक कई बहुते यही नहीं पता लगता है साड़ी होन दी लड़ाई है कि सानू खतरा किवें है जो मोर्चा है चाहे किसानां दी जथेबंदी है चाहे कलाकारां दी जथेबंदी है चाहे कोई होर जथेबंदी तुहाडे अर्गे नाल काम कर रहे हैं ਇਹਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਉਹ ਬਦਲਾਅ ਨਿਕਲ ਸਕਦਾ ਹੈ ਹਿੰਦ ਦੇ ਨਾਲ ਦਿੱਲੀ ਦੇ ਨਾਲ ਸਾਡੀ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਲੜਾਈ ਇੱਕ ਵਾਰ ਫੇਰ ਤੋਂ ਹੋਣ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ ਆਉਣ ਵਾਲੀ 26 27 ਤਰੀਕ ਨੂੰ ਇਤਿਹਾਸ ਰਚਿਆ ਜਾਊਗਾ ਸਿਰਫ ਪੰਜਾਬ ਬੰਨੇ ਇੱਕ ਗ੍ਰਾਂਚੀ ਦਾ ਕੰਮ ਹੈ ਬੇਨਤੀ ਕਰਨਾ ਪਿੰਡ ਦਾ ਕੰਮ ਹੁੰਦਾ ਸੁਣਨਾ ਠੀਕ ਹੈ ਅਸੀਂ ਬਲਾਰਾ ਲਾ ਲਓ ਜਾਂ ਕੋਈ ਵੀ ਬੰਦਾ ਜਿਹੜਾ ਕੋਈ ਆਗੂ ਹੈ ਉਹਦਾ ਕੰਮ ਹੁੰਦਾ ਹੈਗਾ ਆਪਦੀ ਪਰਜਾ ਨੂੰ ਆਪਦੇ ਰਾਜ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਦੱਸਣਾ मानसा जिले के विच पिंड है बणावाली और इस पिंड दे विच अज रोस रैली जिहड़ी है वो हुई है। इस रोस रैली दे विच नामवर कलाकार पहुँचे जिन्हां दे विच दीप सिद्धू और लखा सिदाणा जिहड़ा वो भी उन्होंने भी हाजिरी भरी। उस तों इलावा भाई जबर जंग सिंह मंगू मठ वाले उन्होंने नाल होर भी बहुत सारे जिहड़े सुलझे हुए बुलारे है उन्होंने भी आपो अपने विचार रखे। शहीद आजम भगत सिंह दियां लाइनां जिहड़ियां ने वो याद आ रही ने कि सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है, देखना है जोर कितना बाजुए कातिल में है। इस करके है क्योंकि 26 और 27 जिन्ना असी इत्थे नौजवान चेहरे तुसीं देख रहे हो इन्हां भी पता है कि 26 और 27 नूं पंजाब दे लई एक बहुत ही कड़ा बहुत ही सख्त इम्तिहान है। जे तां पंजाब उस इम्तिहान चों पास हो गया तो फिर समझो पंजाब का सुनहरी भविख उहदा इंतज़ार कर रहा है और किते गद्दार भी क्योंकि बहुत ज़्यादा ने पंजाब दे विच जेकर उन्हां गद्दारां दी मेहरबानी करके ये मोर्चा किसी कारण जिहड़ा वा सफल नहीं हुंदा जां मोर्चा तारपीडो हुंदा जां केंद्र सरकार इन्हां किसानां दे इस बहुत वड्डे रोस नूं अणदेखिया करदी है तां इह च कोई दो राय नहीं है कि जिवें कह रहे सी ना कि पिछले दिनों दे विच ब्लैकआउट होण वाली है पंजाब दी इत्थे फिर किस्मत दी ब्लैकआउट होएगी कालियां तकदीरां हो जाणियां ने क्योंकि कहण नूं तां इह लोक जमींदार होणगे पर हालत इहनां दी एक दिहाड़ीदार वाली ही होण वाली है क्योंकि जेकर सरकारां जदों चाहुणगियां जे एक पासे उहनां ने सख्त अपने फैसले लै लए तां फिर इत्थे जो एक दूजे नूं अजे बहुत सारे लोग ने जिहड़े इही कहिंदे ने कि की हो जाणा जी बिल ते पास हो ही गया पर इह जो नौजवान अज जागदी जमीर वाले इत्थे इकट्ठे होए इन्हां दे कोल जरूर जाणांगे और पुछांगे कि वाकया ही इन्हां नूं लगदा कि 26-27 तरीक नूं एक नवा इनकलाब आएगा नवी क्रांति आएगी पंजाब जिहड़ा सही मायने दे विच आज़ाद है या नहीं है कि पंजाब नूं आज़ादी मिलेगी इहदे ते ही असीं जानकारी लैणी वीर जी। वाहिगुरू जी का खालसा वाहिगुरू जी की फतेह। की नाम तुहाडा जी? ਪਾਣ ਸਿੰਘ ਜੀ। ਪਾਣ ਸਿੰਘ ਜੀ ਅੱਜ ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੇ ਕਈਆਂ ਦੇ ਵਿਚਾਰ ਸੁਣੇ ਸਭ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵਿਚਾਰ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਦਮਦਾਰ ਧਮਾਕੇਦਾਰ ਧੱਕ ਪਾਉਣ ਵਾਲੇ ਜਿਹਨੂੰ ਕਹਿ ਦਈਏ ਕਿਹਦੇ ਲੱਗੇ ਤੁਹਾਨੂੰ? ਬਹੁਤ ਸਭ ਦੇ ਵਧੇ ਜੀ ਜੀ ਜੀ। ਤਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੀ ਲੱਗਦਾ 26-27 ਦੀ ਤਿਆਰੀ ਹੈ ਤੁਹਾਡੀ? ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ ਫੁੱਲ ਤਿਆਰੀ ਹੈ ਜੀ ਫੁੱਲ। ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਫੁੱਲ ਦੀ ਤਿਆਰੀ ਮਤਲਬ ਕਾ ਦੀ ਫੁੱਲ? ਦਿੱਲੀ ਜਾਣ ਦੀ ਸਿੱਧੀ। ਠੀਕ ਹੈ ਹਾਂਜੀ ਜੀ ਬਿਲਕੁਲ। ਹਾਂ ਤੁਹਾਡਾ ਕੀ ਨਾਮ ਜੀ? ਇੱਕ ਤੇ ਜਾ ਕੇ ਚਾਹੀਦਾ ਜੀ ਇੱਕ ਤੇ ਜਾਵਾਂ ਦਿੱਲੀ। ਹਾਂ ਹਾਂ ਬਿਲਕੁਲ ਕਿਉਂਕਿ ਇੱਕ ਤੇ ਨੱਚਣਾ ਦਿੱਲੀ ਦੀ ਤੇ ਨੱਚਣਾ ਇਹ ਕੋਈ ਜਿਹੜਾ ਕਹਿ ਦਈਏ ਕੋਈ ਨਵੀਂ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਹੈ ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਨੇ ਕਈ ਵਾਰੀ ਨੱਚ ਕੇ ਵਿਖਾਇਆ ਜੀ। ਕੀ ਨਾਮ ਤੁਹਾਡਾ ਵੀਰ ਜੀ? ਮੇਰਾ ਨਾਮ ਯਾਦਵਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਆ ਗੋਲਡੀ ਸੈਫੀ ਪਾਲਤੀ ਤੋਂ ਅਸੀਂ ਆਏ ਹਾਂ ਜੀ ਜੀ ਤੇ ਵੀਰ ਪੁਸ਼ਪਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਤਾਊ ਬਾਈ ਜੀ ਹੁਣੇ ਖੜੇ ਆ ਨਾਲ ਬਾਈ ਪਾਰਟੀ ਹੁਣੇ ਖੜੇ ਆ ਇੱਥੇ ਅੱਜ ਇੱਕ ਰੋਸ ਰੈਲੀ ਹੋਈ ਹੈ ਜੀ ਜੀ ਉਹ ਇੱਕ ਰੋਸ ਰੈਲੀ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਇੱਕ ਜਾਗਰੂਕ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਨੂੰ ਕਿ ਆਓ ਆਪਾਂ ਰਲ ਕੇ ਆਪਾਂ ਦਿੱਲੀ ਦੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜੀ ਲੜਾਈ ਲੜਨੀ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਸਾਰੇ ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਦੀ ਲੜਾਈ ਹੈ। ਜਿਹੜਾ ਬਾਰ-ਬਾਰ ਇੱਕ ਲਫ਼ਜ਼ ਬੋਲ ਰਹੇ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਕਿਹਾ ਬਾਕੀ ਵੀ ਕਹਿ ਰਹੇ ਜਾਗਰੂਕ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਜਗਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਸੁੱਤੇ ਨੇ ਕਿ ਸਵਾਤੇ ਨੇ ਕਿਸੇ ਨੇ? ਨਹੀਂ ਇਹ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ ਹੈਗੀ ਵੀ ਜਾਗਰੂਕ ਕਰਨ ਦਾ ਮਤਲਬ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਮਤਲਬ ਇਹ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਜਦੋਂ ਲੋਕ ਲਹਿਰ ਉੱਠਦੀ ਹੈ ਲੋਕ ਲਹਿਰ ਕਿਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਲੋਕ ਲਹਿਰ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਜਦੋਂ ਮੁੱਦਾ ਇੱਕ ਜਗ੍ਹਾ ਤੋਂ ਹੋਵੇ ਤੇ ਸਾਰੇ ਵਰਗ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਆ ਕੇ ਹਿੱਸੇਦਾਰੀ ਪਾਉਣ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਜੀ ਲੋਕ ਲਹਿਰ ਉੱਠ ਖਲੋਤੀ ਹੈ? ਤੁਸੀਂ ਪੂਰੀ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਵਿੱਚ ਕੱਟ ਜਾਓਗੇ ਫਿਰ ਉਹਦੀ ਗੱਲ ਦਾ ਸਵਾਦ ਨਹੀਂ ਆਉਣਾ। ਸਵਾਲ ਇੱਕ ਲੈਣ ਦਾ ਹੋਊਗਾ ਜਵਾਬ ਇੱਕ ਲੈਣ ਦਾ ਹੋਵੇ ਜ਼ਰੂਰੀ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ। ਗੱਲ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਦੱਸਿਆ ਵੀ ਜਾਗਰੂਕ ਕਿਵੇਂ ਹੁੰਦੇ ਅੱਜ ਜਿਹੜੀ ਲੜਾਈ ਹੈ ਉਹ ਲੜਾਈ ਸਾਡੀ ਹੋਂਦ ਦੀ ਲੜਾਈ ਸੀ ਸਾਡੇ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਭਵਿੱਖ ਦੀ ਲੜਾਈ ਹੈ ਸਾਡੇ ਤੋਂ ਇਹ ਪੰਜਾਬ ਹੀ ਖੋਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਆ ਸਾਡੇ ਤੋਂ ਇਹ ਦੱਸਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਪੰਜਾਬੀ ਨਹੀਂ ਹੈਗੇ ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਕੋਲ ਕੌਮਾਂ ਕੋਲ ਇਤਿਹਾਸ ਮੁੱਕ ਜਾਂਦੇ ਆ ਉਹ ਕੌਮਾਂ ਕਦੇ ਗਿਣਤੀ 'ਚ ਰਹਿੰਦੀਆਂ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀਆਂ।
सो अज जिहड़ी लोक लहर पैदा हुई है इहनूं लोक लहर नूं तुसीं पिछले सिधांतां तों पिछले इतिहास तों जदों तुसीं इहनूं खंगोल के वेखोगे तुहानूं पता लगेगा जदों लोक लहरां नूं खत्म किया जांदा आ उदों सरकारां वड्डे वड्डे तंत्र हुंदे ने लोकां दे विच ही माहौल ऐसा पैदा कर देंगे ने दो धिर बना देंगे ने तो लोक लहर खत्म हो जाती है। जागरूक रैली इस करके कहा जाता है ये संवाद होंगे ने गल्लां बातां राही कि जिहड़ा हुण माहौल बनया हुआ है खराब ना हो साडी लड़ाई हिंद दे नाल दिल्ली दे नाल साडी पंजाब दी लड़ाई एक बार फिर तो होने जा रही है। इहदे विच सारे पंजाबियों नौजवान वीरां नूं शमूलियत करके दिल्ली जाना चाहिए। कीड़ी चीज़ की घाट लग रही है जी, क्योंकि जे मैं बोलांगा ना घाट कीड़ी है तुसीं पुछोगे फिर कहोगे सवाल क्यों किया है, तुहानूं की लगता जी भी इस मौके पर इस जागरूक मुहिम च मैनूं बहुत वड्डी घाट दिखदी पई है, तुहानूं कीड़ी लगती है? नहीं सानूं भी यही लगता पिया कि जिहड़े इत्थे जिन्ने जाने भी इत्थे आए सी अज भी सुणन वाले सी हजे तक कईआं नूं बहुते यही नहीं पता लगता साडी होंद दी लड़ाई है किवें है, सानू खतरा किवें है, किवें अडानी अदानी ने साडे ते किवें राज करनी, तो बहुत पहला तो राज कर रहे हैं। जिहड़े पिंडां दे विच लोकां दे उत्ते ठप्पे लगे ने भी आ कांग्रेसी आ अकाली आ फलाना है, वो कांग्रेसी इस करके नहीं निकलता कि किते कैप्टन साहब नाराज ना हो जाण, ते जिहड़ा अकाली वाला इस करके नहीं निकलता भी किते बादल साहब नाराज हो जाण, इधर कोई भगवंत मान दे भी सज्जन होणगे वो भी कहिंदे कि उहनां नाराज हो जाए, वो उन्होंने खुश करने वास्ते पंजाब उन्होंने दाह ते ला दिता है, यानी कि तुहानू लगता है वो लोग पार्टीबाजी तो बाहर निकल के तुहाडे नाल खड़नगे? बिल्कुल उन्होंने खड़ना चाहिए, मैं तो यह भी कहना चाहुंदा कई बार पिंड दे विच एडे धड़े बने होंगे ने जिन्हां दा तुसीं नाम लिया अकाली दल का सुखबीर बादल, सुखबीर बादल तो जानता ही नहीं हुंदा भी फलाने पिंड च मेरा फलाना धड़ा हैगा, धड़े बाद असी बने हुए हैं, उन्हें तो पता भी नहीं, वो तो कट्ठे है धियां व्याहियां ने उन्होंने एक दूजे नूं, वो अपने धियां व्याहुंदे आ। अकाली दल का सब तो वड्डा विरोधी धिर जिहड़ी हुंदी सी ओह कांग्रेस सी, ते प्रकाश सिंह बादल ने अपनी धी प्रताप सिंह कर उन्हां कन्नी व्याही, क्यों व्याही? उन्हां दा आपस च कोई रोला नहीं, रोला उन्होंने थले बनाया पिया तां जो राज कर सकन। राज करन लई अंग्रेज़ां ने जदों इत्थे नहरू गांधी हुणी इत्थे छड्ड के गए है तो उन्होंने एक गुड़ती दे के गए है, जिवें प्यो अपने पुत्र नूं एक गुड़ती दे के जांदा, अंग्रेज़ गुड़ती दे के गए है भी जे इस मुल्क ते राज करना है तो एक नीति अपना लो पाड़ो ते राज करो, साढ़े पाड़े पए होए कोई अकाली है कोई कांग्रेसी है, जिदन साडे अंदरों, मैं एक गल होर कहना चाहुंदा, मैनू नहीं पता इत्थे कदे इस पंजाब दी धरती दे उत्ते कोई ऐसी सरकार फिर तो दोबारा वोटां राही बन सकती है जिहड़ी लोक हितां दी गल करूगी, पर सानू जागरूक होना चाहिए अपने हकां दे लई, सरकार जिहदी मर्जी होवे। मैं इह गल जरूर कहूंगा कि हर पिंड च तुसीं मानदे हो कि चार टोटे ने हर पिंड च, मैनू लगता चार तो वध है, चार तो सियासी ने धार्मिक उद्दो वध ने, चार तो जातिवादी ने बहुत ने टोटे, तो फिर उन्होंने विचों तुहाडे नाल किहड़े निकलणगे, उन्होंने टोटियां दा बाइकाट कौन करूगा? जिन्हां दी जमीर जागू, जिन्हां दे असल खून होऊ पंजाब दी धरती दा, जिन्हां दे अंदर जज्बा होऊगा कि असी उस सिधांत दे इस दरहेज मिट्टी जिहड़ी सानू इन्ने समयां तो आपदी छाती ते पैर सानू रख के तोरन लई सानू चलना सिखाउंदी है, जद जालम उहदी इज्जत ते हथ पा लैणगे, जिन्हां नूं लगेगा कि मेरी माँ की इज्जत ते हथ पाया ते लड़ना चाहीदा वो वारस उठ के आउणगे, बाकी नहीं आउंदे उहनां दी मर्जी। जागदी जमीर वाले इहनां दा कहणा कि जिन्नी भी इस वेले इत्थे तुसीं रश देख रहे हो नौजवान देख रहे हो या हर वर्ग दे जिहड़े इकट्ठ है ये भरवें इकट्ठ दे विच इन्हां तो यह कहने सानू कोई दोरा नहीं कि जागदी जमीर वाले का फर्क हुंदा है। जी पुष्पिंदर जी आप जो मौजूदा हालातों का अगर जिक्र करिए मौजूदा हालात की गल कर लगे आप कहा जा रहा कि बदलाव जरूरी है, भाजी हुणां दी गल तो भी लगा बदलाव जरूरी है, जबर जंग भी कह रहे हैं बदलाव जरूरी है, दीप सिद्धू भी कह रहे स्टेज तो बदलाव जरूरी है, लखा सिधाणा भी कह रहा बदलाव जरूरी है, ये बदलाव का सीधा सीधा मतलब की है? इहदा अर्थ यह है भी खुद मुख्तियारी सानू चाहीदी है, असल जिहड़ी पहला संत जरनैल सिंह भिंडराले ने धर्म युद्ध मोर्चा चलाया सी जदों उन्हां दे भी कोई धार्मिक मंगा नहीं सन एडियां ठोस जिन्नियां कि आर्थिक मंगा तो यह उठी सी, पर पंजाब दी साडे देखो साडा जिहड़ा तुसीं पहला आर्थिक मंग इह वेख लो जिवें साडी फसल है, साडी फसल इत्थों पंडां दे हिसाब नाल चक्के लै जांदी सर लैंदी ते सानू देण वाली चुंडियां दे हिसाब नाल दित्ता जांदा, पर बदलाव इहदे नाल बदलाव दे की संबंध है जी? मैं तो बदलाव की गल कर रहा कि पंजाब दे विचों बदलाव चाहुंदे ने सारे लोग, कलाकार कह रहे ने उस सीए तों कहिंदे बदलाव चाहुंदे ने, राजनीतिक बदलाव की गल करदे तुसीं, मैनूं थोड़ी मैं बदलाव तुहानूं पुछा किदां दा चाहुंदे हो तुसीं, तो चुंडियां ते असीं तो देखो चुंडियां ते असीं नहीं आए, तुसीं गल नूं समझना नहीं चाहुंदे, चलो जान के भटकांदे हो तुहाडी आदत हुंदी है, मैं तां तुहानूं उही गल कहिंदा वी असीं ते खुद मुख्तियारी चाहुंदे आ गल पछाण की जाए जो जागदी जमीर वाले अगे लाया जाए ना कि जो ट्रेडिशनल चले आने पैराशूट राही उत्तों तार दिए जाते हैं वो नहीं चलन गए, ये जो अपने जो वधिया दिसदे ने सानू पता हुंदा सच्चा सुच्चा बंदा कि सानू पछानना पएगा मानते हो कि बदलाव चाहिए
हाँ बिल्कुल बिल्कुल चाहिए जी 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 बदलाव जोड़ा है कि आ जो मोर्चा है चाहे किसानों की जथेबंदी है चाहे कलाकार की जथेबंदी है चाहे कोई होर जथेबंदी थोड़े अगे नाल काम कर रही ने ये वह बदलाव निकल सकता है ये ही निकलेगा जी इस बार क्योंकि ये लोग लै रहे ना ये निकलेगा कि ना हो अजे तो 30 किसान जथेबंदियां कहंदियां है कि हाँ सानू बदलाव चाहिए साडे विचों बदलाव निकलेगा पर जिवें ही मोर्चा कितने खत्म होंदा तो फिर उन्होंने ग्रुपां जी चले जाण वेखो जिन्हें भी पहला हुण बरगाड़ी हो गया जो पर आप सोचते हैं भी वो मोर्चे ध्वस्त हो गए जां बंद हो गए जां फेल नहीं हुंदी कोई चीज़ ओदा थोड़ा ओदा असर जरूर रहिंदा है उन्हां चीज़ां दा सारिया जिन्हें भी आप जिन्हां नूं इन्हां ने धक्क दिता है उन्हां सारिया दा प्रैशर बन के बदलाव बनता हुंदा 26-27 तरीक किस तरह की रहेगी 26-27 ये इतिहासक चीज़ होएगी इतिहासक तरीक होएगी जी बिल्कुल हाँ पंजाब चढ़ के जाएगा दिल्ली नूं इतिहास सिरजना ही सिख कौम का काम है हर बार इतिहास सिरजती रही है समा इस गल का गवाह है जब भी इतिहास दोबारा सिरजा जाएगा तो दसिया जाएगा कि आज़ादी तो बाद किनिया कुरबानिया हुई किदा किदा कुरबानिया हुई और किनू किनू गोडे थले लिया सिंह ने इतिहास से जरूर लिखा जाएगा कि ना तो गुरजीत सिंह पाटी जी गुरजीत जी तो इना जो अज के हालात है जो अज का माहौल है किसानों की दुर्दशा की गल हो रही थी किसानों के जमीन के कब्जे की गल हो रही थी उन्होंने भविख की गल हो रही थी पर असी देख रहे हैं खासकर हिंदू समाज इस रोस रैलियां दा जा इस जागरूक मुहिम का हिस्सा नहीं बनता क्यों कारण पता की है ये हिंदू समाज या सिख समाज या कोई भी धर्म वर्ग के लोग ने यह किसी एक का मुद्दा नहीं है ये हर छोटे तो लैके बड़े दा सारे लोगों का इस करके जेडे पंजाब दे विच पिछे इतिहास नू नज़र मार लो कि हर किते पंजाब ने इतिहास सरजिया तो इस चीज़ की हर बंदे नू उठ के चलना चाहिए कि हुण भी जेड़ा समा मोदी साहब ने लोगों के खिलाफ बिल पास किए है आने वाली 26-27 तरीक नू इतिहास रचिया जाऊगा सिर्फ पंजाब ने जी बिल्कुल वीर जी की नाम तुहाडा दविंदर सिंह है जी भाई दविंदर जी जिस तरह वीर कह रहा है कि इतिहास सिरजा जाएगा 26-27 तरीक नू पर मैं जिवें एक जिक्र किया है कि शायद कुछ लोग इस मामले नू सिख वर्सिज हिंदू करन दी रणनीति भी कढ़ रहे हैं बड़े खिताब दिते गए तुहानू कहा गया अर्बन नक्सलाइट इतों तक कहा गया विचोलीए जे इतों तक कहा गया अतवादी जे इदां दे कई खिताब जिहड़े आ किसी होर ने नहीं दिते बीजेपी ने दिते है वह कह रहे पंजाब का माहौल खराब कर रहे हो देश धरोही तक तुहानू कह दिता गया देश के खिलाफ चलण वाले लोग की कहो ये जदों तो भी अपने असी हकों की गल करते हैं ना उस वक्त ही लागू होने शुरू हो जाते हैं कोई भी जदों आप किसी तो ये हक की मंग करा ना उसनू अतवादी कह के मार दिता जाता है जा नक्सलाइट कह के मार दिता जाता है इसलिए लोगों को दबा के रखा जाता है अच्छा जम्मू कश्मीर तो बाद पंजाब ही निशाना क्यों ये पहला तो ही पंजाब तो दिल्ली चढ़ के आँदी रही है है तुसी पहला तो ला लो अबदाली मस्से रंगड़ होरियां तो ला के इंदिरा गांधी होरियां तो ला के हमेशा ही पंजाब नू दबाउण दी कोशिश की जाती है पंजाब का एक हिस्सा है जिला गुरदासपुर बटाला तक वो कहा जा रहा है कि वो दे देना इन्होंने जे एंड के नाल जोड़ना है ये तुहानू की लगता जी ये चाल सफल हो सकती है कि जाए पंजाब नू बिल्कुल ही निक्का जिहा बनाउण वास्ते सूबा बिल्कुल सूबे की जगह सूबी कहां तो बनाउण दी तैयारी ये तो पहला तो लगे हुए है जी साडा पंजाब बहुत बड़ा पंजाब सी साडे पंजाब नू इन्हां ने तोड़िया तोड़ दिता जदों वंड तां सिर्फ साडे पंजाब दी होई है ना भारत का तो कोई हिस्सा नहीं वंडिया गया साडे पंजाब दे विच्चों हिमाचल बना दिता गया हरियाणा बना दिता गया हुण होर भी जो स्टेटा ने तुसी कह रहे हो पठानकोट कह रहे होर भी सूबे मतलब जम्मू बटाला दीदानगर ये सारा हाँ हाँ ये तोड़ के मतलब कहने तो भाव भी इन्हों छोटा करके बस पंजाब दे उत्ते इन्हों ने एक तरह का कब्जा करन दी मतलब के मत रखी है इन्होंने जी बिल्कुल तुसी जिवें कह रहे हो कि कब्जा करन दी नीयत उन्हां दी रखी हुई है हालात बद नालों बदतर हो भी सकते ने जेकर ये हालात इस तरीके धक्केशाही हो लगी पर आखिरी दे विच मैं आप जी को यही सवाल पूछागा कि 26-27 बेशक जेकर असी कहने कि लाम लश्कर चले नौजवान जिदा जागरूक होए ने यह जागरूकता जी है ना 26-27 तक ये लाइट उन्होंने अंदर जागती रहनी चाहिए जज्बा ये गर्मी उन्होंने अंदर रहनी चाहिए है 26-27 नौजवान हुण जागया होया ते सारे ही मतलब
होर भी असी नौजवानों लामबंद कर रहे हैं, इसीलिए अज का यह प्रोग्राम रखा सी। सारे ही साढ़े दोस्त मित्र आए ने, असी सारे ही बद चढ़ के 26-27 तरीक न दिल्ली वाल कूच करा। 26-27 वास्ते कोई लिस्ट तैयार हुई? कि लिस्ट तैयार होगी, कि ट्रालियाँ, किन्ने बंद, किन्ने नाल खाता है? ये असी प्रोग्राम बनाना, किसे किस तरीके नाल जाना, किमें जाना है, ये बाद दे विच डिसाइड करांगे। तुहाडे नाल जिद्दां तुसीं जांदे हो ते भी इक अद्धा डॉक्टर जरूर खड़ोगे कि या नहीं खड़ोगे? क्योंकि माहौल जिथे हुंदा है भी असीं जाने हैं, लंगरां दे प्रबंध जरूरी है, सेहत भी जरूरी है, तंदुरुस्ती है, तो मोर्चा लगना वह सारा ही सिस्टम असी आपदा नाल लेके जावांगे। तंबू वगैरह, लंगर का समान, होर भी ट्रालियाँ, ट्रैक्टर भर के लेके जावांगे असीं दिल्ली। जी बिल्कुल बिल्कुल जी जी जी, दिल्ली वालों पूरा कुछ होगा। कि ना मनजीत सिंह जी, चलो मनजीत सिंह जी, जो अज दे इत्थे जिन्हें भी बुलारे आए सीगे, इन्हां बुलारियां दे विच कुछ लॉजिक दीआं गल्लां हुंदीआं, कुछ दलील नाल गल्लां हुंदीआं, कुछ गल्लां च सच्चाई हुंदी है, ते कई गल्लां जिहड़ियां ने ना, कई वारी कई बुलारे माहौल नूं गर्म करन वास्ते जां जरा सहमति वास्ते, ताड़ियां वास्ते कई वारी गलबात हो जाती है। तुहानूं की लगा कि जिहड़े अज बुलारे आए ने, बुलारे दिलों बोलदे पए सीगे कि जां बुलारे जिहड़े ने जिस तरह एक कलाकार सक्रिप्ट दे हिसाब नाल बोलदा है उदां बोलदे? नहीं जी, जो भी बंदा बोलता है स्टेज तो बोलना बहुत औखा है, ठीक है ना, जो भी बंदा बोलता तो कोले ज्ञान का भंडार है, जिहो जिहा उहनूं ज्ञान है उहो जिहा बोलता है। एक सुणन वाले की समझ च ओना आउंदा है जिन्ना उहनूं परमात्मा ने, गुरु महाराज ने बख्शिश दित्ती हैगी। तो सवाल बहुत सोहना किया मैनूं। हुण तुसीं जिहड़ी गल कीती है भी तुसीं कह रहे सी, पहले थोड़ा जिहा टाइम पहलां गल कर रहे सीगे भी इह जागरूक हो गए कि नहीं हो गए। एक ग्रंथी का काम है बेनती करना, पिंड का काम हुंदा सुनना, ठीक है। असी बुलारा ला लो जां कोई भी बंदा जिहड़ा कोई आगू है, उहदा काम हुंदा हैगा आपदी प्रजा नूं, आपदे राज दे लोकां नूं दसणा भी थोड़े नाल आउण वाला समां माड़ा जां चंगा आ रहा है, उह हिफाज़त करनी जां उस दे अनुकूल अपने आप नूं तैयार करना उस इंसान दी जिम्मेवारी बनदी है। जी बिल्कुल। किसी ने कुकर पूछ लिया सी कि भाई तू बांग देना, तेरी बांग का असर तक होंदा नहीं, तो उन्हें क्लीयर किया सी मेरा काम है, मेरा धर्म है बांग देना, कोई जागे तो भावें कोई ना जागे सी। बिल्कुल, सानू इन चीज़ों को लैके जरा ना बिल्कुल सीरीयसली होना चाहिए। 26-27 का की प्रोग्राम? 26-27 का प्रोग्राम जी, जड़ियाँ किसान जथेबंदियां ने वह उलीकणगियां, असी तिल फुल आपदे बनी उन्होंने समर्थन अज भी है, दूसरा तो कल भी है, तो साडा रहूगा भी। जो हक सच की लड़ाई है वह असी तनो मनो तनो लड़ांगे, साडा किसी कोई पार्टी नाल, किसी कोई इंसान नाल नैतिक जां अनैतिक जां दिलों कोई विरोध नहीं, असी आपदे मौलिक अधिकारां खातर, जिहड़े मुंडले अधिकार ने उन्हां खातर लड़ रहे हां, ते अज भी लड़ाई नहीं है। जिस तरीके ना सियासी साढ़े वो सौंपना चाहते हैं, असी सियासी तौर पर आपका हक लेना चाहते हैं। जवाब जरा जरूरी है क्योंकि जो पंजाबी ने जां सिख कौम है जी, सो उन्हां वल्लों ये जद भी किसी ने अत्याचार किया, ये तो इन्हों हो रहा, वह तो किसी होर का भी किया, तो अपन शहादत अपन कुरबानियां दित्तियां ने। सो पिंड बणावाली तो जिवें कहा जा रहा है कि 26-27 इत्थों का बहुत वड्डा एक जथा जिहड़ा है वह रवाना होएगा 26-27 दिल्ली की हिक ते कहिंदे जाके नचांगे और दिल्ली लई रवाना होणगे। लंगरां दे प्रबंध, डॉक्टरां दे प्रबंध और तंबू दे प्रबंध कहिंदे ने कि नाल होणगे। बाकी 26 और 27 नूं पता चलेगा कहणी और कथनी च किन्ना फर्क है, किन्ने क लोग घरां तों निकलदे ने, किन्ने क लोग इन्हां दी ट्रालियां च सवार हुंदे ने, किन्ने क लोग दिल्ली नाल मत्था लाउण नूं तैयार ने, टकरा करन नूं तैयार ने, टक्कर लैण नूं तैयार ने। तैयार हो, असीं तुहानूं दिखावांगे लाइव दिल्ली तों 26-27 नूं किसानां दी, किसानों का जो टक्कर है केंद्र के नाल। सो जुड़े रहो द टीवी NRI के नाल।